Pranam and good morning. Welcome to the Backgrounder series. Today is session 2. I hope you have already gone through session 1, which was based on Khalistan and the Punjab problem. Today we are going to talk about Afghanistan, an issue which threatens to tear the world apart. We'll try to understand the various aspects of the problem today. A lot of efforts are being made for negotiations for peace in Afghanistan after the resurgence of the Taliban, especially in 2018. We'll take a look, of course, at the history because our motto is what is past is prologue. So we'll start from the first point, maybe from where the Afghan problem actually started. We'll try to understand the reasons for conflict and we'll try to understand, given this situation, can there be a solution in the first place? And second, what can be the possible solution? Afghanistan, remember, is always referred to as the Great Game also, because since the 18th century, various European powers have been striving for control in Afghanistan due to strategic reasons, due to its geographical location. Not that Afghanistan is a very resource-rich nation, considering the fact that one of the largest products that is produced over there is opium. So it is not about resources, it's about the key geographical location. It's a window to the Central Asian Republics, earlier the USSR. It is a window into the most troubled part of Asia, that is Pakistan and India. And many nations have their own interests in establishing an influence in Afghanistan. We'll take a look at those reasons also. But before that, a reminder of the various courses that are coming up. This is the first one. The philosophy optional is now ready. Registrations have started. Kindly enroll as soon as possible if you are taking philosophy optional in your UPSC. This is the second. CAT has ended. Now the GDPI program is starting. So kindly enroll in our GDPI program. Remember, GDPI program is a classroom only program based in Pune. Okay. So kindly enroll, and if you are interested in inquiring about the course, please call us on these numbers. Thank you very much for that. Now let's start with today's session. So understanding Afghanistan, we'll begin by taking a look at the map of Afghanistan and trying to see which are the nations with which it has boundaries. The first, of course, is Pakistan, with which it shares a huge boundary. Then you have Iran. And then you have many small nations like Turkmenistan, Uzbekistan, Tajikistan, etc., all were part of the USSR before 1991. So from a historical perspective, you can say that the partner, the neighbor was USSR, not these small nations, because before 1991, these nations did not exist. Okay. Then we'll take a look at who controls what today in Afghanistan. Now, if you look at this map closely, you will see that the Afghan government does not have full control over Afghanistan. There are some areas which are controlled by the Taliban, fully controlled by the Taliban rather. There are some areas which are claimed by Taliban, and there are some areas where Taliban is contesting. Remember, this is the data as of Jan 2018. So it would be foolish to say that the current Afghan government is actually governing entire Afghanistan. No. Now, what is the reason why the Taliban continues to be in existence? In fact, in 2018, it has emerged stronger even after continuous battering by the US troops and the UN troops and the French and whatnot over the past 17 to 18 years. We'll come to that as well, right? So that is the current situation. Now let's take a look at history, a brief timeline of Afghanistan. If you look at this timeline very carefully, you will see a lot of things happening. Till 1973, roughly let us say from 1929 to 1973, Afghanistan had a very good period of uninterrupted peace for roughly 43 years. The king at that point of time was Zahir Shah, who was overthrown, and after that things started going wrong. This is a timeline of the war and war on terror. We have taken issues till 2017. Please remember, you don't need to write down anything. You'll get all this entire PPT, if you send us just a mail on this email ID saying that you need a PPT. We'll send the PPT across to you. We just want you to focus on understanding and not
writing or making notes as of now. Okay, so let's go back in past. This is the first event that we are going to talk about, the Anglo-Afghan War and the Durand Line. We are talking about a time when India was a colony of the British. When I say India, of course, I also mean most of modern day Pakistan. And during the 19th and the early 20th centuries, there were three Anglo-Afghan wars. The first from 1839 to 42, second 1878 to 80, and the third was in 1919. Now, during these wars, the objective of the British was very simple. The objective of the British was to make Afghanistan a colony. Remember, Afghanistan at that point of time was located right in between Russia and the British colony of India. So, control over Afghanistan was strategically very important, and the British and the Russians fought on the opposite sides for a very long time. Finally, through this Anglo-Afghan wars also, the British was never able to make Afghanistan a colony, which is a tribute to the fighting skills of the Afghans, of course. And on 19th August 1919, the British lost control of Afghan foreign affairs as well. The Durand Line was, which is the current boundary between Pakistan and Afghanistan, which of course Afghanistan does not accept as the boundary. It was established as a buffer zone, and the Durand Line was supposed to act as a buffer zone between British interests and Russian interests in the region of Afghanistan. It was established in 1896. Now, the problem with the Durand Line is one of the largest ethnicities in Afghanistan are the Pashtuns, right? In modern day Afghanistan. And there are a significant number of Pashtuns in Pakistan as well. So what the Durand Line did, it divided the Pashtun community down the middle. Okay, which led to a lot of resentment which exists even today. It of course divided the Baluch as well, but we are talking mainly about the Pashtuns because Pashtunistan is a major problem today for Pakistan and Afghanistan, not for us. So the current situation is, though the Durand Line is recognized as a border by Pakistan, it is not recognized by Afghanistan. As late as 2017, the former president Hamid Karzai had said that Afghanistan will never recognize the Durand Line as the international border between these two countries. Okay, so that is a major source of problem between Afghanistan and Pakistan. So this, my friends, is the Durand Line. You can see the map very carefully, right? And in the second map, you see the Pashtun population being divided down the middle by the Durand Line, which is politically always a horrible thing to do. Anyway, so we come to 1973, as I was saying. In 1973, not 78, in 1973, Muhammad Daud Khan took part in a coup and he overthrew King Zahir Shah, who was his cousin. In this coup, Muhammad Daud Khan was supported by a party called the PDPA, People's Democratic Party of Afghanistan. Daud was convinced that the major problem was Pakistan. The major problem was not Russia. And he thought if he allies with Russia, he takes military support from the Soviet Union, it would help him to settle the border issues between Afghanistan with Pakistan. Okay. So he started aligning with the Soviets. But remember, these are the times of the Cold War, and the USSR maybe started dictating policy to Daud Khan, which Daud Khan did not like. So during the end of his tenure, during the end of his tenure, relations between Soviet Union and Afghanistan were not cordial, to say the least. Agla important date hai 17 April 1978. Jo PDPA tha, unke ek do faction the, ek Parcham aur ek Khalik. To Parcham faction ke jo neta the, Mir Akbar Khaybar, unki hatya kar di gayi. Pata nahi hatyara kaun tha, lekin ek general momentum bana ki ye hatya Afghanistan ke sarkar ne hi karai hai. To unke
फ्यूनरल पे जो 15-20 हज़ार सपोर्टर्स गैदर हुए थे, उनको लगा कि इनकी हत्या का दोष पूरा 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 अफगानिस्तान की मौजूदा सरकार और राष्ट्रपति मोहम्मद दाऊद खान पे आता है, और इन सब ने मिलके एक रेवोल्यूशन किया जिसे सौर रेवोल्यूशन करके जाना जाता है, 27 और 28 अप्रैल को। इस रिवोल्यूशन में तख्ता पलट हुआ, मोहम्मद दाऊद खान को और उनके परिवार को मार दिया गया, और पीडीपी के एक नेता थे नूर मोहम्मद तराकी जो राष्ट्रपति बने। करीब 1979 में, इन 1979, नूर मोहम्मद तराकी और उनके सेकेंड इन कमांड थे हफीजुल्ला अमीन, इन दोनों में कुछ तनाव हुआ। वो तनाव क्यों हुआ इसके गहराई में हम जाना नहीं चाहेंगे, वो हमारे टॉपिक से फिलहाल बहुत ज्यादा रेलेवेंट नहीं है। और उस तनाव के चलते चलते हफीजुल्ला अमीन असैसिनेटेड नूर मोहम्मद तराकी एंड ही हिमसेल्फ बिकेम द प्रेसिडेंट। As soon as he became president, before he became president, he was pro-USSR. Remember, Noor Mohammad Taraki had initiated many reforms, right? Because of which there was a rebellion also, because the reforms that he initiated were considered un-Islamic. But Noor Mohammad Taraki put down the local rebellion using a lot of force. So when Hafizullah Amin became president, in the beginning he made a lot of pro-Soviet statements, but slowly unka jo bartav tha, वो यूएसएसआर से अलग दिशा में जा रहा था, एंड हफीजुल्ला अमीन ने ईरान और पाकिस्तान से अपने रिश्ते मजबूत बनाने की कोशिश की। तो ये जो कोशिश थी नूर मोहम्मद तराकी के पॉलिसी के एकदम विपरीत थी, इट वॉज कंप्लीटली ऑपोजिट टू तराकीज पॉलिसी। पश्तूनिस्तान समस्या का रिवाइवल हुआ, पाकिस्तान के बॉर्डर पर पाकिस्तान की तरफ से आर्मी का बिल्डअप हुआ, पाकिस्तान के मुखिया तब थे जनरल जियाउल हक, और तराकी ने रशिया के साथ एक 20 ईयर्स की ट्रीटी भी साइन की थी, ट्रीटी ऑफ फ्रेंडशिप एंड कोऑपरेशन। बट अमीन के आने के बाद ये सारी चीजें रशिया, अफगानिस्तान रशिया से दूर होकर पाकिस्तान और ईरान के करीब जाने लगा। रशियंस को सबसे बड़ा झटका तब बैठा यूएसएसआर को व्हेन हफीजुल्ला अमीन मेट विद अ जेंटलमैन कॉल्ड गुलबुद्दीन हिकमतयार। गुलबुद्दीन हिकमतयार वॉज वन ऑफ द लीडिंग एंटी कम्युनिस्ट लीडर्स ऑफ अफगानिस्तान, वन ऑफ द लीडिंग एंटी कम्युनिस्ट लीडर्स ऑफ अफगानिस्तान। जब उनके साथ हफीजुल्ला अमीन की मुलाकात हुई तो यूएसएसआर में बी लॉस्ट इट्स कूल, एंड इन डिसम्बर 1979 इन वन ऑफ द बिगेस्ट मिसएडवेंचर्स द यूएसएसआर हैज एवर कमिटेड, यूएसएसआर इन्वेडेड अफगानिस्तान। The US, USSR army assassinated Hafizullah Amin in the presidential palace, and Babrak Karmal of the PDPA itself was established as the president. This is a map of the Russian invasion. Please take a look at the map carefully. You will see how the Russians attacked Afghanistan and what were the areas that were covered by the Russia in Afghanistan and where were the garrisons and the Russian pockets of influence. So this Russian invasion started in 1979, which led to a lot of resistance unexpectedly from the Afghans. So we now come to the next topic, the Mujahideen resistance. The Russian invasion, as I said, led to a lot of resistance from the local Afghans. Mujahideen is a plural form of the word Mujahid. Mujahid is a person who's engaged in a holy war or jihad. A protracted counter-insurgency war went on with the Mujahideen rebels. Muslims all over the world, they rallied in support of Mujahideen. Remember, ऐसा कोई जब movement चलता है तो आपको तीन तरह का support लगता है। सबसे पहले fighters, सेकेंड मनी, थर्ड आर्म्स एंड एम्यूनिशन एंड टेक्निकल ट्रेनिंग। तो द मुस्लिम्स अक्रॉस द वर्ल्ड दे सिंपथाइज विद द अफगान कॉज बिकॉज द रशियन अटैक वॉज ट्रीटेड एज एन अटैक ऑन इस्लाम एक्सेट्रा एक्सेट्रा, एंड मेनी पीपल यूज टू रिक्रूट फाइटर्स फ्रॉम वेरियस कंट्रीज एंड सेंड देम टू अफगानिस्तान, ट्रेन देम एंड सेंड देम टू अफगानिस्तान। ओके,
one of these recruiters during the, we are talking about the early 80s, one of these recruiters was a gentleman called Osama bin Laden, who was a very rich construction magnate in Saudi Arabia. The groups were trained actively by the CIA. Remember, these are the times of the Cold War. So if the Mujahideen are fighting against the Russians, USA, due to its policy during the Cold War, necessarily has to support the Mujahideens so that the communists don't get a hold over that particular region. During this Mujahideen resistance, three Afghan leaders emerged because of their brilliant fighting skills. Ahmad Shah Massoud, Gulbuddin Hekmatyar, we have already heard that name before, and Burhanuddin Rabbani. Why is Afghanistan such a problematic country to conquer? It's simply because of, number one, the terrain, number two, the fighting spirit of the locals. You really can't defeat them. You really can't defeat them. I don't know why no country has learned this lesson so far. The USSR had started discussing the troop withdrawals as early as 1980, but they did not take any serious efforts till 1988. During this time in the USSR, there was a change in the government and Mikhail Gorbachev became the president of the USSR. Mikhail Gorbachev was a person who maybe had a lot of foresight, was a visionary, and he realized that the Russian presence in Afghanistan is actually imposing a burden on the Russian economy itself, because it was not winning the war, it was continuously losing soldiers, it was not gaining any territory, and just for a buffer zone, or aisa bhi nahi ki Afghanistan jaake unko koi natural resources ka khazana mil gaya to wo bahut acche se exploit kar pa rahe the, aisa bhi nahi hai. To wahan pe jaake nuksan hi nuksan ho raha tha, wo sirf ek ego ki fight chal rahi thi, kyunki USA wahan se support kar raha hai to yahan se to ladna hi padega. But Gorbachev took the decision to withdraw from Afghanistan, and the USSR said that Babrak Karmal, jinko उन्होंने इंस्टॉल किया था हफीजुल्ला अमीन को हटा के, ही कुड नॉट मेंटेन लॉ एंड ऑर्डर, एंड बबरक करमाल वॉज डिपोज्ड, एंड इन हिज प्लेस मोहम्मद नजीबुल्ला वॉज मेड द प्रेसिडेंट ऑफ द अफगानिस्तान, एंड फाइनली रशिया विदड्रॉ, एंड इट्स विदड्रॉल वॉज कंप्लीटेड इन 1989. बहुत लड़ाइयां हुई हैं, और इफ यू लुक एट द नंबर ऑफ कैजुअलिटीज इन दिस पर्टिकुलर ग्राफ, द टोटल नंबर ऑफ डेथ्स is 8.76 lakh, 8,76,000 during the Afghan resistance. Okay, during those 10 years, a very bloody period indeed in Afghan's history, and it ended up destabilizing the whole region. Ab iske baad kya hua? Russians chale gaye, aur Russians dwara wahan pe ek president baithaya gaya tha, Mohammad Najibullah. अब रशिया की इकोनॉमिक हालत बहुत खराब थी. 1991 में यूएसएसआर कोलैप्स्ड एंड इट हर्टल्ड इनटू एन इकोनॉमिक क्राइसिस. इसीलिए यूएसएसआर कुड नॉट सेंड मनी टू नजीबुल्ला सो दैट ही कैन अपग्रेड हिज फोर्सेस, कीप हिज एयरफोर्स मे बी इन प्रॉपर शेप. द यूएसएसआर कुड नॉट हेल्प नजीबुल्ला एट ऑल. इनफैक्ट नजीबुल्ला की ये हालत हो गई थी कि एयरपोर्ट्स पे, एयर बेसिस पे प्लेन्स तो हैं, पर उसमें उड़ने के लिए फ्यूल नहीं है. तो ऐसे केस में नजीबुल्ला भी कहाँ तक लड़ पाते, लड़ ही नहीं पाते थे. और जो अलग अलग फोर्सेस थी यूएसएसआर के जाने के बाद, हिज्ब इस्लामी अलग, हिज्ब वहादत अलग, इत्तेहाद इस्लामी अलग, ये फोर्सेस धीरे धीरे काबुल की तरफ आने लगी और उन्होंने ऑलमोस्ट काबुल को घेर लिया था. ओके, नजीबुल्ला बोलते रह गए कि यहां बैठना मेरी पसंद नहीं थी, तुमने बैठा है यहां, कम से कम मुझे मदद तो करो. बट द रशियंस कुड नॉट हेल्प हिम एट ऑल. ओके, अब यहां पर तीन मेजर ग्रुप, जैसा मैंने बताया, एक गुलबुद्दीन हेकमतियार जिनका था हिज्ब इस्लामी, और एक तरफ रसूल सैफ का इत्तेहाद इस्लामी, अब्दुल अली मजारी का हिज्ब वहादत, और बुरहानुद्दीन रब्बानी का हिज्ब इस्लामी खालिस. ठीक है, अब इसमें जो अहमद शाह मसूद की जो मुजाहिदीन थी, उन्होंने
they got together with one group. Ahmad Shah Massoud was respected a lot as a military commander. In fact, unke bare mein bola jata hai, the Afghan who won the Cold War for the United States. क्योंकि मेनली उनका ही रेजिस्टेंस था जिसके कारण यूएसएसआर बहुत ज्यादा इनरोड्स अफगानिस्तान में 10 साल में कर नहीं पाई और अफगानिस्तान से विड्रॉल के बाद यूएसएसआर कोलैप्स भी हो गई और उसके कई अलग अलग देश बने. एनीवे, तो काबुल के पहुंचने के पहले मसूद ने अपने फोर्सेस से कहा कि अभी हम काबुल में एंटर नहीं करेंगे क्योंकि काबुल में एंटर करने के बाद पॉलिटिकल सॉल्यूशन क्या होगा इसके ऊपर कोई निर्णय नहीं हुआ है. देयर हैज बीन नो डिसीजन ऑन व्हाट काइंड ऑफ अ पॉलिटिकल फ्रंट वुड बी फॉर्म्ड आफ्टर नजीबुल्ला. टिल दैट इज कंप्लीटेड, टिल दैट इज फाइनल, देयर इज एब्सोल्युटली नो पॉइंट इन गोइंग इनटू काबुल. दैट वाज व्हाट ही सेड. बट Gulbuddin Hekmatyar, of course, was of a very different opinion. And then there were some senior Afghan leaders who were in exile in Peshawar, in Pakistan. So finally, Peshawar mein ye sare neta mile and they tried to hammer out an agreement. What would be the political alternative for Afghanistan? Is agreement ko hi the Peshawar Accords bhi kaha gaya hai. Aur is agreement ke tahat, इस अग्रीमेंट के तहत बुरहानुद्दीन रब्बानी वॉज मेड द प्रेसिडेंट एंड अहमद शाह मसूद बिकेम द डिफेंस मिनिस्टर. गुलबुद्दीन हकमतयार रिफ्यूज टू बी अ पार्ट ऑफ द अग्रीमेंट बिकॉज ही डिड नॉट वॉन्ट टू शेयर पावर. ही सेड दैट आई विल गवर्न अफगानिस्तान, हु आर यू पीपल, अफगानिस्तान बिलोंग्स टू मी, काबुल बिलोंग्स टू मी, नॉट यू. एंड ही रिफ्यूज्ड टू बी अ पार्ट ऑफ द पेशावर अकॉर्ड्स. दो an offer was made to him that you become the president of the new government, we don't have any problem. Still, he refused and he continued his resistance. So, this is how, after the Peshawar Accords, Burhanuddin Rabbani became the president and Ahmad Shah Massoud became the defense minister. Now, we take a look at the next topic in this, the rise of the Taliban. Why did the Taliban actually gain so much of prominence? Let's try to understand. We all know that Peshawar Accords had been signed, and Rabbani became the president and Massoud became the defense minister. But Pakistan actually was not happy with this particular arrangement. The reason was these two gentlemen wanted to govern Afghanistan without any external influence. Pakistan was not ready for this, because it wanted to play an active role in the affairs of Afghanistan. So Pakistan started backing up the only leader who had not signed, that was Gulbuddin Hekmatyar. And Gulbuddin Hekmatyar launched many attacks to take Kabul away from the existing government, but he failed. Hekmatyar and his Hizb-e Islami failed. He tried a lot between 92 and 95, but he could not take back Kabul. And Pakistan were frustrated because all the money they were spending on Gulbuddin Hekmatyar was actually not leading to any revenue. A few years before that, in 1991, Taliban, an organization called Taliban, had been formed. Talim ka matlab hota hai shiksha, Talib ka matlab hota hai student, or Taliban is a plural form of Talib, which means student. So Taliban is students. It was founded in 1991 by a gentleman called Mullah Muhammad Omar as a predominantly religious Islamic outfit, and the movement started with just 50 armed students in Kandahar, which is Mullah Muhammad Omar's hometown. In 1994, Pakistan's ISI, they actively started supporting the Taliban because the Taliban was slowly conquering areas, and in 1994, in a surprise attack, Taliban suddenly conquered the Kandahar city, which is located in the southern part of Afghanistan. In early 1995, Taliban attacked Kabul, but their first attack was unsuccessful. By this time, the Saudi Arabia had also chipped in. And with the help of Pakistan and Saudi Arabia,
Taliban became a major power. The number of people also grew. The quality of arms and ammunition also grew. And in 1996 September again, they planned to launch a major offensive on Kabul. Ahmad Shah Massoud understood that this time he won't be able to defend, and he withdrew from Kabul on 26 September 1996. He went to the northern part of Afghanistan, and there, along with other groups, he found the Northern Alliance to fight the Taliban. This Northern Alliance was the alliance which was supported by India. And Ahmad Shah Massoud, second in command, was, as I said earlier, a gentleman called Abdullah Abdullah, who currently is the chief executive of Afghanistan. So India ended up supporting the Northern Alliance. Now this is the map which shows you the rise of Taliban and the area that the Taliban occupied in 1996. Right? So it occupied, it was ruling roughly two-thirds of Afghanistan, which is no mean achievement. Then we come to the next issue. So 1996 mein finally wahan Taliban ki sarkar ban chuki hai. Theek hai? To humne 1973 se leke 1996 tak Afghanistan pura discuss kiya hai. फिर मैं एक बार याद दिलाना चाहूँगा, अगर ये सेशन के सारे डिटेल्स चाहिए, ये सेशन आप बिना निश्चिंत होके बिना नोट्स के लिखें के देखें। अगर आपको ये सेशन का पीपीटी चाहिए तो जैसा मैंने कहा है, आप इस ईमेल आईडी पे हमको मेल कीजिएगा, वी विल बी ग्लैड टू शेयर द पीपीटी विथ यू, एब्सोल्युटली नो प्रॉब्लम। देन वी कम टू अ मेजर इवेंट दैट हैपेंड इन 1990 विच हैड अ लॉट ऑफ बेयरिंग ऑन द अफगानिस्तान इशू, because that particular event led to the creation, maybe, because remember this is politics, we don't know who created what, but that basically led to the creation of an entity whom we today call Osama bin Laden, and the entity which we call Al-Qaeda. So what had happened? From 1990 onwards, Iraq, there were a lot of problems between Iraq and Kuwait. Iraq had just fought an 8-year war with Iran, 1980 to 1988, which did not end favorably for Iraq. Iraq was under a gentleman called Saddam Hussein. I am calling everybody a gentleman, remember that. Iske karan, Iraq ki arthik paristhiti jo thi, wo bahut kharab thi. OPEC, jo organization, jo abhi bhi news mein hai, OPEC, इराक और कुवैत दोनों ओपेक के मेंबर्स थे, और ओपेक ने एक प्रोडक्शन कोटा डिसाइड करके रखा था कि ओपेक में ओवरऑल प्रोडक्शन इतना होगा, उसमें हर देश का प्रोडक्शन ऑयल का इतना होगा। कुवैत हमेशा उससे ज्यादा प्रोड्यूस कर रही थी, ओके, जिसके कारण ओवर प्रोडक्शन से ऑयल प्राइसेस कम होते हैं, आपको पता है। सो कुवैत वाज ऑलवेज प्रोड्यूसिंग मोर देन इट्स कोटा ऑफ प्रोडक्शन अकॉर्डिंग टू ओपेक, विच वाज हर्टिंग इराक्स इकोनॉमिक इंटरेस्ट्स, पॉइंट नंबर वन। पॉइंट नंबर टू, बुबिया और वारबा आइलैंड्स करके थे जिसपे इराक की नजर थी, पर जो कुवैत के ऑक्यूपेशन में थे, एंड कुवैत डिड नॉट वॉन्ट टू लीव इट। तीसरी चीज, कुवैत के ऑयल रिजर्व्स, खैर वो प्रोडक्शन कोटा तो वायलेट कर ही रहे थे, लेकिन कुवैत के ऑयल रिजर्व्स इतने अच्छे थे, इतने ज्यादा थे कि इराक की उन पे नजर थी। और एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज, कुवैत में एक रुमाला ऑयल फील्ड करके थी, इस ऑयल फील्ड में पता चला कि स्लांट ड्रिलिंग की जा रही है। स्लांट ड्रिलिंग मतलब आप हॉरिजॉन्टल ड्रिलिंग करते हो और दूसरे के टेरिटरी में जाके उनका तेल आप खींचने लगते हो अंडरग्राउंड, ठीक है। आपने अगर वो डैनियल डे लुइस की एक पिक्चर देखी है, इन द देयर विल बी ब्लड, उसमें एक सीन है, आई ड्रिंक योर मिल्क शेक बिकॉज आई हैव अ स्ट्रॉ दैट कम्स आउट ऑफ हियर, रीचेस अक्रॉस एंड गेट्स इनटू योर ड्रिंक, ओके। तो इस तरह से ड्रिलिंग करके, यही चीजें जो रिलायंस ने ओएनजीसी के साथ किया है गैसेस के लिए, जिसका सुप्रीम कोर्ट में केस चालू है K3G बेसिन में। रिलायंस ऑल्सो डिड सम स्लांट ड्रिलिंग बोलते हैं उसको, जो हॉरिजॉन्टल की जाती है, और ओएनजीसी के रिजर्व्स में से गैस निकाल के बेच भी दिया है, ओके।
तो उसको ONGC और रिलायंस का केस अभी सुप्रीम कोर्ट में चालू है। तो इन चीजों के कारण कुवैत और इराक में तनाव बढ़े। इराक ने कुवैत से कंपनसेशन मांगा $10 बिलियन। कुवैत 7 या 8 बिलियन डॉलर्स देने तक की तैयार थी, बट सद्दाम डिड नॉट अग्री एंड ही अटैक कुवैत। ओके, कुवैत वॉज इन हिज ऑक्यूपेशन फॉर सम टाइम। ये टाइमलाइन आप देखिए। तो जैसे ही सद्दाम हुसैन ने कुवैत अटैक किया, कुवैत की जो आर्मी थी, कुवैत की जो रॉयल फैमिली थी, वो भाग के सऊदी अरेबिया पहुंची। किंग सऊद तब सऊदी अरेबिया के रूलर थे। ओके, तो अब कुवैत को इराक के ऑक्यूपेशन से फ्री कराना है तो यूनाइटेड स्टेट्स तो इंटरवीन करेगा ही। तो यूनाइटेड स्टेट्स ने इंटरवीन किया और ऑपरेशन डेजर्ट स्टॉर्म करके शुरू हुआ। लेकिन कुवैत पर अगर लैंड इन्वेजन करना है तो पास में एक मिलिट्री बेस लगेगा ही। सऊदी किंग को यह भी डर था कि कुवैत की फैमिली, क्योंकि सऊदी अरेबिया में, हो सकता है सदाम हुसैन अभी सऊदी अरेबिया पे अटैक कर दे और सऊदी अरेबिया आर्म्स एंड एम्यूनिशन में इराक से मुकाबला करने लायक नहीं थी इन टर्म्स ऑफ द सोल्जर्स इट हैड और इन टर्म्स ऑफ द डिफेंस मशीनरी इट हैड। इट हैड टू सीक हेल्प। सऊदी अरेबिया में उस वक्त वही इंसान मौजूद थे जिन्होंने मुजाहिदीन के लिए रिक्रूटमेंट किया था, हाँ जी, ओसामा बिन लादेन। वो सऊदी के राजा के पास गए और उन्होंने बोला कि देखिए, ये जमीन जो है ये इस्लाम की जमीन है, इस पर कोई भी विदेशी ताकत नहीं आनी चाहिए, इस जमीन को की रक्षा करने का काम भी हमारा ही है, किसी और का नहीं है, तो आप प्लीज यूनाइटेड स्टेट्स आर्मी को मत बुलाइए। बट द किंग डिड नॉट लिसन एंड फाइनली द 82nd एयरबॉर्न डिवीजन ऑफ द यूनाइटेड स्टेट्स सेट अप कैंप जस्ट 400 माइल्स फ्रॉम मदीना इन सऊदी अरेबिया। Bin Laden got tremendously frustrated because of this and he started launching verbal attacks on the king. King Fahad, I'm very sorry for that. He started mounting verbal attacks on the king and Saudi Arabia asked the deported Osama Bin Laden to Sudan. ये हम 1992 तक पहुंच चुके हैं। वहां पर वो जंग खत्म हो गई, सद्दाम हुसैन हार गए, वो वापस इराक चले गए, ठीक है, कुवैत फ्री हो गया, वो सब हो गया। इसके बाद लेकिन यूएस की आर्मी सऊदी अरेबिया में अरेबिया से वापस नहीं गई। सूडान में जब बिन लादेन थे तो उनका मंथली तो उनका पेंशन हो रहा था साल का $7 मिलियन उनको फैमिली से मिल रहे थे। एक ब्रिटिश फर्म के लिए वो एक एजेंट भी बने, कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज शुरू किया उन्होंने, लेकिन जो सऊदी अरेबिया के राजा थे उनके खिलाफ उनका बोलना शुरू था। अब धीरे धीरे उनके स्वर इतने तीखे हो गए दैट द यूएस एक्चुअली स्टार्टेड कंसिडरिंग हिम एज अ मेजर थ्रेट। उनके ऊपर इल्जाम लगाए गए दैट इजिप्शियन इस्लामिक जेहाद जो ऑर्गेनाइजेशन थी, जो इजिप्ट में थी, उन्होंने इजिप्ट के जो राष्ट्रपति थे होस्नी मुबारक, उनके ऊपर एक हत्या का अटेम्प्ट किया था, असैसिनेशन अटेम्प्ट हुआ था, उसमें बिन लादेन का हाथ है, ठीक है। ऐसा बिन लादेन को धीरे धीरे टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन के साथ संबंध है, इस तरह के लिंक्स डेवलप किए गए। अब वो लिंक्स थे या नहीं थे ये किसी को नहीं पता। तो इसके कारण, क्योंकि बिन लादेन सूडान में थे, सूडान के ऊपर बहुत प्रेशर था, बहुत प्रेशर आया और सूडान को भी बिन लादेन को एक्सपेल करना पड़ा। बिन लादेन का स्टाइपेंड बंद किया गया और बिन लादेन को लेकिन सूडान के गवर्नमेंट ने एक चॉइस दिया कि भैया आपको जहां जाना है आप जा सकते हैं, आप देश का नाम बताइए, आप सूडान में नहीं रह सकते। तो बिन लादेन को जब ये चॉइस दिया गया 1996 में, रिमेंबर सूडान में वो 4 साल थे, 1996 में बिन लादेन को जो ये चॉइस दिया गया तो उन्होंने कहा मुझे अफगानिस्तान जाना है। मई 1996 में वो अफगानिस्तान में जलालाबाद में लैंड हुए और अगस्त 1996 में he declared war on the United States. उसके बाद क्या हुआ ये आप सब लोगों को पता है। Finally, 1998 में एक बार World Trade Center पे बॉम्बिंग हुई, काफी सारे अटैक्स हुए 2 साल में,
यूएस पे, यूएस काउंसुलेट पे, और फाइनली 9/11 हुआ, 11 सितंबर, वो तो सबको याद है। उसके बाद यूनाइटेड स्टेट्स ने अफगानिस्तान के गवर्नमेंट जो तालिबान थी तब, अब तालिबान की गवर्नमेंट थी याद है, 1996 में मिस्टर अहमद शाह मसूद हैड लेफ्ट काबुल एंड ही हैड गॉन टू द नॉर्दर्न पार्ट, ही हैड फॉर्म्ड द नॉर्दर्न अलायंस। नाउ द गवर्नमेंट वॉज ऑफ द तालिबान, दे एस्टैब्लिश्ड द इस्लामिक एमिरेट ऑफ अफगानिस्तान। तालिबान की जो सरकार थी उस सरकार को सिर्फ दो देशों ने मान्यता दी थी, एक पाकिस्तान और दूसरा सऊदी अरेबिया, और कोई देश ने उस सरकार को मान्यता नहीं दी थी। तालिबान का रेजिम कैसा था, कितना ऑप्रेसिव था, ये सब के डिटेल में हमें जाने की कतई जरूरत नहीं है फिलहाल, ठीक है, ओके। तो इसके बाद 9/11 हुआ तो अमेरिका के इंटेलिजेंस सोर्सेस को पता चला कि बिन लादेन अफगानिस्तान में है, तो उन्होंने तालिबान से कहा कि हैंड ओवर ओसामा बिन लादेन टू अस। तालिबान सेड बिन लादेन इज नॉट हियर, और ये सब चला, और फाइनली इन 2001 अक्टूबर द यूएस इन्वेजन ऑफ अफगानिस्तान बिगिंस, दैट इज ऑपरेशन एंड्योरिंग फ्रीडम। द प्रेसिडेंट ऑफ यूएस एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम वॉज जॉर्ज डब्ल्यू बुश। अब वो युद्ध चला, कब तक चला, वो सब क्या क्या हुआ, उस सब के डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है। मैं सिर्फ आपको इतना बता दूंगा कि 2004 में हामिद कारजई वॉज स्वॉन इन एज द हेड ऑफ एन इंटरिम पावर शेयरिंग अरेंजमेंट। नेटो के नेतृत्व में ISAF 2002 जनवरी में वहां पहुंची एंड इट टुक ओवर द मिलिट्री ऑपरेशंस। तो उसके बाद ISAF जो थी, रिमेंबर ये यूनाइटेड नेशंस की फोर्स है, यूएस आर्मी जिसका हिस्सा है, उस यूनाइटेड नेशंस की फोर्स में फ्रांसीसी भी थे, अंग्रेज भी थे ऑफ कोर्स, ठीक है, तो सिर्फ यूनाइटेड स्टेट्स की आर्मी वहां नहीं थी। 2004 अक्टूबर नवंबर में पहले प्रेसिडेंशियल इलेक्शंस हुए, हामिद कारजई वन। 2005 यू हैड द फर्स्ट पार्लियामेंट्री इलेक्शंस इन अफगानिस्तान इन मोर देन 30 इयर्स। 2006 अक्टूबर नेटो अज्यूम्स रिस्पॉन्सिबिलिटी फॉर द होल ऑफ अफगानिस्तान, ओके। तो फिर ओपियम प्रोडक्शन भी बढ़ने लगा, तो ये सब बहुत सारी चीजें हुई हैं। आप जब पीपीटी पढ़ेंगे तो उसमें ये सारे इंपॉर्टेंट इवेंट्स डिटेल में दिए गए हैं। हम सीधा जाते हैं 2014 के चुनावों पर। 2014 अप्रैल में फिर से चुनाव हुए, इसमें अब्दुल्ला अब्दुल्ला और अशरफ घानी के बीच में टाई हुआ, सेकेंड राउंड हुआ। सेकेंड राउंड में करीब 50 लोग पोलिंग वायलेंस में मरे, बट कोई निर्णय नहीं आ पाया, तो वो दोनों राइवल्स गॉट टुगेदर एंड डिसाइड ऑन अ कंसेंसस। अशरफ घानी बिकेम द प्रेसिडेंट, अब्दुल्ला अब्दुल्ला बिकेम द CEO। 2014 डिसंबर नेटो एंड्स इट्स 13 ईयर कॉम्बैट मिशन इन अफगानिस्तान एंड द हैंड ओवर कंट्रोल टू अफगान फोर्सेस। इवन देन वायलेंस कंटिन्यूज थ्रू आउट अफगानिस्तान। 2014 में ही रिमेंबर पाकिस्तान में एक पेशावर में ही एक स्कूल अटैक हुआ था जिसमें बहुत सारे बच्चे मारे गए थे, दैट वॉज तहरीक ए तालिबान। वो सब क्या है, वो सब एक बहुत अलग चीज है, हम उसके बारे में कभी और चर्चा करेंगे। 2015 में ही कहीं ना कहीं, 2011 में आपको पता है बिन लादेन वॉज असैसिनेटेड, वॉज किल्ड रादर, असैसिनेटेड शायद उनके लिए गलत टर्म है। 2015 मार्च में बराक ओबामा अनाउंसेस विड्रॉल ऑफ हिज ट्रूप्स। 2015 में, सॉरी, अर्लियर बराक ओबामा हैड अनाउंस विड्रॉल। 2015 में ही सेज बिकॉज अशरफ घानी हैज रिक्वेस्टेड द यूएस ट्रूप्स विल रिमेन फॉर सम मोर टाइम एंड द विड्रॉल वॉज डिलेड, रिमेंबर, बिकॉज ऑफ अशरफ घानीज रिक्वेस्ट। तालिबान ने 2015 में जुलाई में माना कि उनके जो फाउंडर थे मुल्ला मोहम्मद उमर, कुछ वर्ष पहले उनकी उनका इंतकाल हो चुका है, और मुल्ला अख्तर मंसूर को नया लीडर बनाया गया। मुल्ला अख्तर मंसूर की भी 2016 में एक ड्रोन अटैक में हत्या हो गई, और 2016 में तालिबान, 2015 से ही रादर तालिबान बिकेम मोर एक्टिव एंड इट स्टार्टेड टेकिंग अप न्यूअर टेरिटरीज, मोर एंड मोर टेरिटरीज। ट्रंप के आने के बाद ट्रंप ने स्टार्टिंग में बोला है कि हम
और लोग भेजेंगे अफगानिस्तान को, अफगानिस्तान में सपोर्ट करने के लिए सरकार को। तो अब ऐसा है कि अफगान की आर्मी जो है उसको ट्रेन कर रही है यूएस की आर्मी और इंडिया की आर्मी। तो तालिबान ने धीरे धीरे वापस बहुत बड़ा एरिया कॉन्कर कर लिया है, जैसा आपने पहले मैप में देखा था। तो अब परिस्थिति क्या है और फ्यूचर क्या है? अभी देखिए, यूएस की आर्मी है वहीं पर, ठीक है, आईएसएएफ, नेटो की आईएसएएफ तो काफी हद तक विड्रॉ हो चुकी है। अब यूएस का कहना है कि हम तालिबान से बात करने के लिए तैयार है। तालिबान का यह कहना है कि हम सिर्फ यूनाइटेड स्टेट से बात करेंगे, क्योंकि अफगानिस्तान में अशरफ घानी की जो सरकार है हम उसको मानते ही नहीं। उनके एग्जैक्ट शब्द हैं, इफ यू अलाउ मी, तालिबान सेज दैट द करेंट अशरफ घानी गवर्नमेंट इज इंपॉर्टेंट एंड अ वेस्ट ऑफ टाइम। यूएस ने, यूएस के स्पेशल एनवॉय है जलमे खलीलजाद, जो तालिबान से बात करने की कोशिश कर रहे हैं, और उन्होंने ये आशा जताई है कि अप्रैल 2019 में अफगान में जो प्रेसिडेंशियल इलेक्शंस होने वाले हैं उसके पहले कोई शांति समझौता हो जाएगा। अशरफ घानी जो हैं, उन्होंने एक 12 सदस्यों की टीम नियुक्त की है तालिबान के साथ बातचीत करने के लिए। उन्होंने कहा है कि बेसिक प्रिंसिपल्स ये हैं कि अफगान कॉन्स्टिट्यूशन का रिस्पेक्ट कर किया जाना चाहिए, ठीक है, उस पे, और फॉरेन इंटरफेरेंस बाय टेररिस्ट ग्रुप्स शुड बी रिजेक्टेड कंप्लीटली। उन्होंने ऐसे चार मंत्र दिए हैं जिसके बेसिस पे कॉन्वर्जेशन हो, टॉक्स हो सकते हैं। उसमें से दो ये हैं, क्या हैं? नंबर वन, रिस्पेक्टिंग अफगान कॉन्स्टिट्यूशन, एंड नंबर टू, टोटल रिजेक्शन ऑफ इंटरफेरेंस इन डोमेस्टिक अफेयर्स बाय फॉरेन टेररिस्ट ग्रुप्स। ओके, तो अफगान सरकार भी लगी हुई है, यूनाइटेड नेशंस के ऑफिशियल्स भी लगे हुए हैं, और यूएस के ऑफिशियल्स भी लगे हुए हैं। इसी बीच जो चीफ एग्जीक्यूटिव थे हैं अब्दुल्ला अब्दुल्ला, उन्होंने कहा है दैट तालिबान is not showing any signs that they are serious, and despite 17 years of US efforts their insurgency is still continuing. ये अब्दुल्ला अब्दुल्ला का कहना है। रिमेंबर, अब्दुल्ला अब्दुल्ला 90s से तालिबान के दुश्मन है, तालिबान के ऑपोजिट कैंप में रहे हैं। यूएस क्यों तालिबान से बात करना चाहती है? इसलिए कि यूएस को दो तीन कारण हैं। सबसे पहला, यूएस को लगता है कि अफगानिस्तान में उसके मिलिट्री ऑब्जेक्टिव्स जो थे वो मीट हो चुके हैं, वो पूरे हो चुके हैं। इट्स मिलिट्री ऑब्जेक्टिव्स इन द यूएस हैव बीन मेट। सेकेंडली, ज्योग्राफिकली अफगानिस्तान लैंडलॉक्ड है और यूएस से बहुत दूर है, तो यूएस को अगर अफगानिस्तान में प्रेजेंस मेंटेन करना है तो याद रखिएगा, एक तरफ ईरान है, यूएस ईरान के संबंध कैसे आपको पता ही है, दूसरी तरफ पाकिस्तान है जिसको ट्रंप ने हाल ही में बहुत क्रिटिसाइज किया है कि पाकिस्तान ने हमें बहुत बेवकूफ बनाया है, टेररिज्म के अगेंस्ट कभी कुछ किया नहीं, सिर्फ बातें की हैं, हमसे इतना पैसा उन्होंने एड करके ऐंठ लिया लेकिन उसके बदले में हमको कुछ नहीं मिला, एक्सेट्रा एक्सेट्रा एक्सेट्रा। तो एक तरफ ईरान है और एक तरफ पाकिस्तान है और बीच में अफगानिस्तान है, तो ज्योग्राफिकली यूएस अफगानिस्तान में अब बहुत ज्यादा दिन रहना पसंद नहीं करेगी। तीसरी चीज, यूएस में ही अफगानिस्तान में जो वॉर चल रहा है पब्लिक ओपिनियन उसके खिलाफ हो चुकी है, क्योंकि यूएस का मानना था कि उनका प्राइमरी मिलिट्री ऑब्जेक्टिव था ओसामा बिन लादेन, जो मीट हो चुका है। तो अफगानिस्तान में परिस्थिति क्या है, इससे यूएस का क्या लेना देना है? कोई लेना देना नहीं है। इसलिए एक इंटरनल प्रेशर भी यूएस में बन रहा है अगेंस्ट द यूएस कंटिन्यूड प्रेजेंस इन अफगानिस्तान, और यूएस कहीं ना कहीं ये मान चुकी है कि शायद तालिबान को इन्वॉल्व किए बिना पीस टॉक्स हो नहीं सकते, इसलिए यूएस के रिप्रेजेंटेटिव तालिबान से मिले भी हैं इन अ थर्ड नेशन। यहां पाकिस्तान का क्या स्टांस है? पाकिस्तान तो खुश है कि तालिबान अभी भी जिंदा है और पाकिस्तान ने तालिबान में जो इन्वेस्टमेंट किया है वो अभी भी उनको रिटर्न्स दे ही रहा है।
What about India? India does not want, India is very clear on this, it does not want Taliban to be a part of any arrangement. Because yaad rakhiye, jab Taliban ka Afghanistan mein raaj tha, tab Bharat se ek plane hijack hua to jaake Kandahar ke airport pe hi ruka tha, us hostages ko release karane ke liye hamare tab ke jo defense minister the Jaswant Singh ji, unhi ko jana pada tha, kuch militants humne release kiye the. To a regime in Afghanistan in which Taliban will have an active say is not in India's interest. India knows that very well. Lekin mazi ki baat ye hai ki Afghan logon se agar pucha jaye to more than 40% of the Afghans have a very favorable opinion about India. Ye recently ek poll mein aaya hai kyunki India ne wahan reconstruction activities bahut ki hain. Ye hain कुछ प्रोजेक्ट्स जो भारत ने अफगानिस्तान में किए हैं, आप इस मैप में, इस इंफोग्राफिक में अच्छे से देख सकते हैं. तो ये है अफगानिस्तान की मौजूदा स्थिति. इन्हीं के बीच एक और प्लेयर है सर, रशिया को आप मत भूलिए. रशिया ने, रशिया में पीस, अफगानिस्तान पीस टॉक्स करवाए थे 8 नवंबर को, अगर मेरी याददाश्त ठीक है तो. स्लाइड में एग्जैक्ट डेट लिखा हुआ है. जब उन्होंने उस बातचीत की बात की थी कि हम पीस टॉक्स रशिया में होस्ट करेंगे, तो अशरफ घानी ने तो बोल दिया हम नहीं आ रहे, यूएस ने भी बोल दिया हमें कोई इंटरेस्ट नहीं है. लेकिन उस पीस टॉक्स में इंडिया के रिप्रेजेंटेटिव्स थे, तालिबान के करीब 3-4-5 मेंबर थे, और अफगान गवर्नमेंट से के तरफ से भी कुछ लोग गए थे. हालांकि दे हैड गॉन देयर इन देयर पर्सनल कैपेसिटी, नॉट इन देयर ऑफिशियल कैपेसिटी. तो रशिया भी इस पीस प्रोसेस में इन्वॉल्व होना चाहती है, क्योंकि अभी तो आपको पता है कि रशिया का यूक्रेन में जो एम्बिशंस हैं धीरे धीरे, और तो ऐसा लग रहा है कि शीत युद्ध के दिन शायद वापस आ रहे हैं. तो यह है अफगानिस्तान का पिक्चर आज का. इसका सॉल्यूशन क्या है, सच पूछे तो किसी को नहीं मालूम, सच पूछिए तो किसी को नहीं मालूम. मेरे हिसाब से, दिस इज माय ओपिनियन, उनका एक ही सॉल्यूशन है, उनकी हम जितनी मदद कर सके करें और उनको उनके हाल पे छोड़ दें. हम हमारी देश की रक्षा अच्छे से करें ताकि उस देश में कुछ भी हो हमारे देश पर कोई दुष्प्रभाव ना पड़े. इसके अलावा क्या सॉल्यूशन होगा, एक चीज तो तय है, बाहर से इम्पोस्ट कोई भी सॉल्यूशन अफगानिस्तान पे नहीं चलने वाला है. वो सॉल्यूशन इंटरनली आना है, और सॉल्यूशन अगर इंटरनली आना है तो पहले एक दूसरे को मारना बंद करना पड़ेगा, आपको रेडिकलिज्म छोड़ना पड़ेगा, और आपको नेगोशिएटिंग टेबल पे आना पड़ेगा सारे पार्टीज को. क्या इतिहास भुलाया जा सकता है, मुझे नहीं लगता, लेकिन अगर भविष्य दांव पर है तो शायद इतिहास को भुलाना ही सही होगा. तो ये है दोस्तों अफगानिस्तान का करेंट सिचुएशन. आई होप यू लाइक द लेक्चर. अगर आपको ये टॉक, ये लेक्चर पसंद आया हो तो प्लीज नीचे कमेंट्स में लिखिए, इस लेक्चर को शेयर करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए, ताकि सबको समझ में आए कि अफगानिस्तान की समस्या एक्चुअली है क्या. जाने के पहले हमारे कोर्सेस के बारे में एक और रिमाइंडर, फिलोसॉफी ऑप्शनल, रजिस्ट्रेशंस आर ऑन, प्लीज एनरोल. And the CAT GDPI training program enrollments are on. And very soon we'll be coming up with a complete video solution for the entire UPSC course, that is prelims, mains and CSAT. Right? Thank you for being with me for this particular lecture. Thank you very much. This is Understanding Afghanistan. Take care.